बेटा, नागासाकी और हिरोशिमा पर बम गिराया गया। आज भी वहाँ की नस्लें अपंग पैदा होती हैं। वैसे ही अगर तेरे मोहल्ले में मेरा डीजे बजा तो तेरा मोहल्ला गूंगा हो जाएगा। गूंगा, कान का पर्दा फट जाएगा। लोग कहेंगे, अरे ये तो गूंगा है। शेर जंगल से निकलकर गांव में क्या आ गया कि सारे कुत्ते इकट्ठे होकर भौंकने लगे। बेटवा, हमार आवाज सुन के तू इतना ना चौका। तू कुकुर है तो कुकुर ही रह गया। तू जितना भौंकई का हो उतना भौंका, हमें फर्क नहीं पड़ा। हम हैं पूजा डीजे अश्वारी कुआर बाजार वाराणसी वाले ऑपरेटर विपिन भाई। बनारस। ए गूंगा, बोल बोल, अरे बोल भोले बोल, तुझको क्या चाहिए? हमको मालूम है तुमको क्या चाहिए। तुमको एक देसी पौवा और 2 पुलिया गांजा चाहिए। काहे से बिना ये करे तोर नेटवर्क जाम हो जाता। लोग हमें प्यार से पूजा डीजे कहते हैं। अश्वारी कुआर बाजार वाराणसी वाले ऑपरेटर विपिन भाई। पूजा डीजे अश्वारी कुआर बाजार वाराणसी वाले ऑपरेटर विपिन भाई।